फिर मेरे नबी जब मक्का से बैतुल मक़दस आए तो बशरियत, जब मक्का से आसमानों तक गए तो मलकियत, आसमानों से सिदरतुल मुंतहा पर गए तो कुछ और निजाम, और जब सिदरतुल मुंतहा से भी आगे गए फिर कुछ और निजाम। उसके अल्फाज भी मेरे पास कोई नहीं है। फिर सिदरतुल मुंतहा से अर्श, और अर्श आज पहली दफा झूम रहा है कि आज किसी हस्ती के कदम पड़ने वाले हैं, ये मोहम्मद मुस्तफा हैं। फिर उसके आगे लामकान शुरू होता है। 70,000 क्या नूर के पर्दे उठे और अल्लाह और हबीबुल्लाह आमने सामने हो गए। काबा कौसैन। मेरे अल्लाह ने ये मुहावरा अपने और अपने हबीब